गेंद खो चुकी है और गेंद की मतलब, और ये हमारा एक प्लेयर उड़ रहा है, गेंद अभी मिली नहीं है और गेंद मिल चुकी है लग रहा है, मगर पता नहीं कहाँ है गेंद, कहाँ है? चलो ठीक है। मतलब 2 प्लेयर और गेंद टावर के अंदर है, मिल चुकी गेंद।